वेलकम टू माय ब्लॉग इसी का उमा। देखिए कैसे ग्रास कटिंग होती है। ये एक पार्क है और पार्क आप लोग देख लीजिए। ये साइड में रोड है और हर एक तरह के प्लांट लगे हुए हैं। कुछ लोग वहाँ बैठे हुए हैं और ये जो आप बाउंड्री देख रहे हैं इसके अंदर स्टाफ रहते हैं और ये भाई साहब ग्रास कटिंग करते हैं। और देख सकते हैं कितना पहले कितने बड़े बड़े थे और इसको काट कैसे रहे हैं। देखिए वो मशीन है, मशीन की आवाज़ आप लोग सुन रहे होंगे। टेक्नोलॉजी आजकल बहुत आगे जा चुकी है। पहले हम लोग दिल्ली साइड के रहने वाले हैं तो वहाँ कचिया और भी जो होते थे काटने वाले घास कटिंग होती थी। बांधे हुए हैं, बेल्ट लगाए हुए हैं, मोटर है पीछे, हैंडल है और घास कटिंग कर रहे हैं एक साथ। देखिए इनका आइडिया कितना अच्छा, वहाँ प्लांट लगा हुआ है, उसके बाजू से काट के